आप इस वीडियो में नीचे जो देख पा रहे हैं, दरअसल यह रेलवे के गुंडे हैं। क्योंकि दोस्तों एक व्यक्ति ने जो ऋषिकेश से लेकर जम्मू में इस ट्रेन में स्ट्रगल कर रहा था, उसके दौरान जो उसने खाना ऑर्डर किया, जो खाना 40 रुपए में था वो खाना 50 में दिया जा रहा था। जो इस पानी की कीमत 15 रुपए थी, उस पानी का कीमत 20 रुपया लिया जा रहा था। इसी को लेकर उस शख्स ने कंप्लेन कर दिया। कंप्लेन करने के बाद दोस्तों रात में ये रेलवे के गुंडे आते हैं और इनके साथ मारपीट किया जाता है। एक आदमी सही सलामत ट्रेन में स्ट्रगल भी नहीं कर पा रहा है और रेलवे की इतनी बुरी स्थिति है। आप सोचिए कि एसी बोगी है, दरअसल अगर ये कहीं स्लीपर होता या फिर कोई जनरल होता तो फिर इन्हें कितना बुरी तरीके से मारा पीटा जाता।